So guys, welcome to you in my new vlog, Vlog-19. Right now I have taken bath. Now you can see me that I have tied my turban right now. I'm going to take my medicines from the hospital. मेरे सैंपल्स वो मैंने अपने दे दिए और डॉक्टर को अपनी सारी परेशानियां बता दी. So guys, welcome to you in my new vlog, Vlog-19. As you know in my previous vlog कि कल आपको पता है कि कल yesterday I went to hospital but I was late, so इस वजह से मुझे दवाई नहीं मिल पाई. और आपको पता है मैं थोड़ा सा मुझे खांसी भी आ रही है और मुझे थोड़ी सी ना हेल्थ इश्यूज़ है. तो फिर मैं आज मैं जा रहा हूँ हॉस्पिटल डॉक्टर के पास अपनी मेडिसिन लेने. सो कल वो व्लॉग बन नहीं पाया क्योंकि मैं कल लेट हो गया था, बट आज मैं अभी लेट नहीं हूँ. सो अभी मैं हो जाऊँगा तैयार होने के बाद फिर चलेंगे अपने पापा के साथ. फिर मैं अपने पापा के साथ जाऊँगा हॉस्पिटल अपनी दवाई लेने. सो मैं भी तैयार हो जाता हूँ. Hello everybody guys, right now I have taken bath. As you can see me, now there is a little glow on my face. So guys, अभी मैंने नहा लिया है. तो मैं अब only one thing is left with me. अब बस एक ही चीज़ मेरे करने वाली रह गई है, जो कि है to tie turban on my head. बस अपने सिर पर केस की बांधना ही मेरा बजा लिया. उसके बाद I am ready. So then after I will plan to take medicines from the hospital. I'm not excited to take medicine. मैं दवाइयाँ लेने के लिए excited नहीं हूँ. मैं excited हूँ इसलिए क्योंकि मुझे घूमने को मिलेगा. And I love to travel in Chandigarh. When I travel in the Chandigarh, I feel very peace in my heart. जब भी मैं चंडीगढ़ में घूमता हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है, because there is very natural beauty. So let's go. But before that, I will tie my turban. So Hello guys, now you can see me that I have tied my turban right now, and now I'm ready. Now I'm fully ready. So before going over there, वहाँ पे जाने से पहले first I will do lunch. पहले हम अपना लंच करेंगे, उसके बाद ही जाएंगे. और हमें जल्दी पहुंचना पड़ेगा वरना वो जैसे कल हुआ था वैसे आज हो जाएगा, फिर हम अपनी मेडिसिन नहीं ले पाएंगे. सो नाउ यू कैन सी मी, मैंने अपनी केस की बांध लिया है और मैं भी पूरी तरीके से तैयार हो चुका हूँ मैं. सो लेट्स गो. सो गाइज राइट नाउ आई एम गोइंग टू टेक माई मेडिसिन फ्रॉम द हॉस्पिटल एंड राइट नाउ आई एम इन द कार. इस वक्त मैं कार में हूँ और अभी हम जा रहे हैं हॉस्पिटल. मैं अपनी दवाई लेने जा रहा हूँ. सो लेट्स एंजॉय आवर जर्नी.